स्वागत है आप लोगों का दोबारा से ट्रैवल डायरीज में। इस बार मैं आपको एक और नई अनोखी जगह लेकर चलूंगा एंड इस अनोखी जगह का नाम है भरतपुर बर्ड सेंचुरी। जैसा कि आपको नाम बता सकता है, ये भरतपुर में सिचुएटेड है और ये एक पक्षी विहार है एंड यहाँ पर काफी नई और अनोखी स्पीशीज ऑफ बर्ड्स आपको देखने को मिलती है। ये इसका एक ओवरव्यू है। अब हम इस वीडियो में धीरे धीरे देखेंगे कि वहां पर विजिट पे क्या देखने को मिला। अब आप लोग म्यूजिक एंजॉय कीजिए, देन मैं आपसे थोड़ी देर बाद मिलता हूँ। तो ये है मैप भरतपुर बर्ड सेंचुरी का। इसको केला देव भी बोलते हैं, जैसा कि आप यहाँ लिखा हुआ देख सकते हैं। एंड बाकी डिटेल्स आप इसमें देख सकते हैं कि इसको सेंचुरी डिक्लेयर किया गया था 1956 में, नेशनल पार्क इन 1981, रमसार साइट इन 1981 एंड द वर्ल्ड हेरिटेज साइट इसको 1985 में डिक्लेयर किया गया था। ओके, तो ये मैप है आपका। एंड भरतपुर बर्ड सेंचुरी का दूसरा नाम है केलादेव नेशनल पार्क। ठीक है, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है। ओके, यहाँ पर जो एंट्रेंस थी, मैं जैसे मैंने आपको वीडियो में दिखा रहा हूँ, ये जो आपका एंट्रेंस दिख रही है यहाँ पर, ये एंट्रेंस ये वाली है, इसको हम यहाँ पर मेन गेट बोल रहे हैं। ठीक है, एंड आगरा की तरफ से आप इस तरफ से आते हो एंड देन यू कम हियर। यहाँ से एंट्रेंस है, दिस इज योर एंट्रेंस एरिया। ठीक है, एंड देन आपको थ्रू आउट द जर्नी एक स्ट्रेट रोड पे चलना होता है।
लेफ्ट एंड राइट साइड आपके कुछ साइट्स बनी होती हैं जिसको आप देखते हो एंड वहां पर बर्ड्स को स्पॉट करते हो। एडवाइसेबल होता है कि आपके पास कोई जूम कैपेबल कैमरा हो या टेलीस्कोप हो ताकि आप अच्छे से बर्ड व्यूइंग कर सकें। एंड इसके अलावा अगर आपको कोई स्पेसिफिक बर्ड को देखना है, क्योंकि आप इतने वास्ट एरिया में, एक नेशनल पार्क है वो, तो आप वहाँ नहीं स्पॉट कर पाएंगे, तो वहाँ पर आप गाइड्स भी ले सकते हैं। तो कुछ बर्ड्स जो मुझे दिखी इस टाइम पे वो मैं आपके संग शेयर कर देता हूँ।